देखो दोस्तों, ये स्टूडियो मास्टर का एम मिनी 6 मॉडल है। इसका चारों चैनल बंद था। इसमें जो दिक्कत थी वो थी, एक आईसी शॉर्ट हो गया था। इसके वजह से इधर का असेंबली रजिस्टर फूक गया था। इसके बाद ये जो 3 नंबर चैनल का है, इसका भी आईसी ख़राब था, इसलिए इसका भी आवाज़ नहीं आ रहा था। और ये जो 4 नंबर चैनल है, इसका अपना ये ट्रांजिस्टर ख़राब था,